नमस्कार फ्रेंड्स, वेलकेयर थेरेपी में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए जो टॉपिक लेकर आई हूँ वो है 2-3 प्रॉब्लम के ऊपर। आप ट्रीटमेंट एक करोगे लेकिन उसको फ़ायदा आपको ज़्यादा मिलेगा। इनमें आप किसी भी तरह की जो मैं प्रॉब्लम बताऊंगी इनमें से कोई भी प्रॉब्लम हो आप ये ट्रीटमेंट कर सकते हैं और अपनी प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले अगर किसी को आवाज़ के साथ डकारें आती हैं, ठीक है, एक। दूसरा, अगर किसी को स्किन की प्रॉब्लम है, चाहे वो अंदर से हो या बाहर से। थर्ड, अगर किसी का ब्लड प्रेशर ज़्यादा रहता है उसके लिए भी ये ठीक है, नॉर्मल करता है। फोर्थ, अगर किसी को श्वास लेने में कष्ट होता है तो क्या होता है कि इसका जो ट्रीटमेंट है आप जो करेंगे, इनमें से आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो उसमें फ़ायदा मिलेगा। ये तो मैंने बताया, इसके अलावा भी आपको और भी बहुत बेनिफिट मिलेंगे। अगर आपको एक प्रॉब्लम है ना तो उसके साथ साथ और भी होती हैं प्रॉब्लम, कोई ना कोई प्रॉब्लम रहती है जिसका हमें पता नहीं चलता। तो फ्रेंड्स, आप करेंगे कैसे? फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आप ये रिंग आप ज़रूर करिए। ये रिंग अगर करेंगे, आप नहीं जानते हमारे हाथों में पूरे एक्यूप्रेशर पॉइंट हैं जिनका बहुत ही हमारी बॉडी के ऊपर असर पड़ता है जब हम इनको प्रेस करते हैं। तो क्या है, इतने छोटे छोटे पॉइंट हैं जो ये रिंग जो ऐसी बनी होती है, इससे क्या है, आपके जब ऐसे रिंग करेंगे ना, अगर आप ऐसे रिंग करेंगे तो उसके आपके छोटे छोटे पॉइंट होते हैं वो आपके प्रेस होंगे और उससे आपको फ़ायदा मिलेगा। तो अगर आपसे रिंग पूरी फिंगर में नहीं होती तो आप हाफ हाफ करके भी कर सकते हैं। पहले 20 बार यहाँ कर लिया, 20 बार फिर यहाँ कर लिया। पहले ऐसे सेंटर में ऐसे करा, फिर आपने ऐसे साइड पे ऐसे कर सकते हैं ताकि आपके ये भी पॉइंट प्रेस हो जाए, ये भी पॉइंट प्रेस हो जाए और ये भी चारों साइड से अगर आप कर देंगे, यानी 2 बार अगर ऐसे करेंगे ऊपर नीचे हो जाएगा, अगर ऐसे करेंगे तो दोनों साइड हो जाएंगी। आप दवाई खाते हो, कोई डॉक्टर आपको दवाई कहते हैं कि आप खाइए, उनका भी एक कोर्स होता है ना, जितनी लंबी बीमारी होती है उतनी लंबी वो दवाई देते हैं, चाहे वो 4 महीने की हो, 6 महीने की हो, कई कहते हैं आपको साल भर खानी पड़ेगी, यानी ऐसे खानी पड़ती है। तो इसमें तो कोई दवाई नहीं खानी, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो आप अगर इसको एज ए डॉक्टर की तरह जैसे एडवाइस की तरह समझेंगे कि हमने अगर दवाई 3 बार खानी है तो इसको भी अगर आप 3 बार कर लेते हो ना दिन में अगर अपने हाथों को इससे स्टिमुलेट कर लेते हो, 2-2 मिनट के लिए स्टिमुलेट कर लेते हो तो इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। ठीक है, आप इसको डेली करिए, दिन में 3 बार करिए, देखिएगा आपको पहले दिन में ही आपको फ़र्क नज़र आएगा। और अब मैं आपको ट्रीटमेंट बताती हूँ। आप ये टूल लेंगे, आप घर में आपके पास कोई भी टूल होगा, आप इसको इंडेक्स फिंगर पर ऐसे 5-6 बार प्रेस करेंगे, ऐसे प्रेस करा, ठीक है। उसके बाद दोनों फिंगर पे आपने करना है, ठीक है, ये सेंटर में दोनों फिंगर पे आपने ऐसे सेंटर में 5-6 बार प्रेस करेंगे, 10 बार प्रेस कर देंगे तो उसके बाद आपने मैग्नेट लगाना है। कौन सा लगाना है, ये देखिए, ये वाला मैग्नेट होते हैं, एक साइड येलो और एक साइड वाइट। तो ये है डॉक्टर टेप, ठीक है। आपने इसमें मैग्नेट में येलो साइड विजिबल करनी है और वाइट साइड स्किन को टच करेंगे, ठीक है। ये देखिए, वाइट साइड हम स्किन को टच कर देंगे तो येलो साइड विजिबल हो जाएगी। इसी तरह आपने दूसरे हाथ पे भी कर लेना है। आप डेली रात को कर लीजिए, और अगर आप फ्री बैठे हैं, आपको पता है कि अभी आपने कुछ नहीं करना थोड़ा टाइम, तो आप दिन में भी कर सकते हो, रात को भी कर लीजिए, ठीक है। तो इससे आपकी प्रॉब्लम में सुधार आएगा
तो आप ये डेली करिएगा, इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। और इस पॉइंट का नेम है P7, ठीक है। इसको आप करेंगे आपको बहुत फ़ायदा होगा। तो इसके साथ ही आपसे विदा लेती हूँ। नमस्कार।